हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में आपसे रोचक सामान्य ज्ञान के कुल 10 प्रश्न पूछे जाएंगे और उसका उत्तर भी बताया जाएगा। ये सभी प्रश्न आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो आइए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, सूर्य अस्त के बाद महिलाओं को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा सकता? इस प्रश्न का उत्तर है, उच्चतम न्यायालय के आदेश के अनुसार सूर्य अस्त के बाद व सूर्य उदय से पहले किसी भी महिला को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है और इस दौरान पुलिस किसी भी महिला को पूछताछ के लिए भी थाने नहीं बुला सकती है। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है, भारत की किस जाति में भाई बहन आपस में शादी कर लेते हैं? इस प्रश्न का उत्तर है, छत्तीसगढ़ राज्य के ध्रुवा जाति में भाई बहन आपस में शादी कर लेते हैं। आज का हमारा तीसरा प्रश्न है, कौन सा जानवर पानी पीते ही मर जाता है? इस प्रश्न का उत्तर है कंगारू रैट। आज का हमारा चौथा प्रश्न है, कौन सा प्राणी नर होते हुए भी बच्चे पैदा करता है? इस प्रश्न का उत्तर है समुद्री घोड़ा। आज का हमारा पांचवा प्रश्न है, ऐसा कौन सा जानवर है जिसके मुंह में 14,000 दांत होते हैं? इस प्रश्न का उत्तर है ब्लू व्हेल के मुंह में लगभग 14,000 दांत होते हैं। आज का हमारा छठा प्रश्न है, मनुष्य के शरीर का कौन सा अंग जिंदगी भर बढ़ता रहता है? इस प्रश्न का उत्तर है नाखून और बाल। आज का हमारा सातवां प्रश्न है, ऐसी कौन सी भाषा है जिसमें सिर्फ दो अक्षर होते हैं? इस प्रश्न का उत्तर है कंप्यूटर की बाइनरी भाषा, जिसमें सिर्फ दो अक्षर होते हैं। आज का हमारा आठवां प्रश्न है, मनुष्य 1 मिनट में कितनी बार सांस लेता है? इस प्रश्न का उत्तर है, मनुष्य 1 मिनट में 16 से 18 बार सांस लेता है। आज का हमारा नौवां प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? इस प्रश्न का उत्तर है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग NH-44 है। आज का हमारा 10वां प्रश्न है, मनुष्य के शरीर से सबसे ज्यादा क्या निकलता है? इस प्रश्न का उत्तर है सांस, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए तथा हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।